ये पेंसिल अजीब सी लग रही है, कहीं ये जादुई पेंसिल तो नहीं? अबे तू फेल हो गया तो कहीं भी पढ़ना स्टार्ट कर देगा क्या? अब इस जादुई पेंसिल से मैं बनाऊंगा एक खूबसूरत सी लड़की। चांद की चांदनी आसमां। अब तो मैं चला। अरे भाई हसनैन, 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 हसनैन। साला लड़की मिलते ही पलट गया। अब देख इससे भी खूबसूरत लड़की बनाऊंगा मैं। अब मौका है कुछ खास, दिखा जलवा, दिखा जलवा। तो राक्षस नहीं है।